So the next component is Apache Hive. That is a batch processing component. Again, it is similar as SQL similar. There is no difference. Like in yesterday we saw in Pig, there is a difference in, because Pig is a data flow language and our SQL is declarative language. So usme difference tha. Here Hive is also a declarative language. Okay. So it is exactly same as SQL. Maybe some of the operators will not be available in Hive, but it is exactly same as SQL. But the language we use here in Hive, we call it as a Hive QL. Okay. HQL bhi bolte hain fir usko. Okay. To humko Hive padhna hai. Hive is used to get the input from the structured database, because SQL again relational database se hum input lete hain. It is in the same way Apache Hive bhi structured data ko access karne mein hamari help karta hai. Agar aap, if you have your input or if you have data in a structured format, you can use Apache Hive, and if it is big data or a large data set, you can go for Apache Hive. Okay, as a processing component. So you just need to learn what are the different operators available here and how to code it or how to make a query and how to connect all the components. That's it. Aapka kaam ho jayega. Okay. So Hive provides a SQL-like interface for users to extract data from the Hadoop system. Okay, so it is a batch processing system. In the core, there is HDFS as a storage, but it also facilitates us to access HBase too. If we are using database as HBase, we can also use Hive on top of it. ठीक है, यान के ऊपर हम हाइव का यूज कर सकते हैं. रिसोर्स मैनेजमेंट लिखा है, आपको पता है यान वर्क्स एज अ रिसोर्स मैनेजर. तो रिसोर्स मैनेजमेंट मतलब वो यान है ऑन टॉप ऑफ स्टोरेज, एंड देन उसके ऊपर आपका हाइव. ठीक, जहां पर आप मैप रिड्यूस पढ़े, फिर पिग पढ़े, फिर अब हाइव पढ़ रहे हो. ठीक, तो यू कैन यूज हाइव एंड विच इज अ एसक्यूएल लाइक सिंटेक्स. एज यू कैन सी हियर, जो एक क्वेरी आपके सामने लिखी हुई है विच इज एग्जैक्टली सेम एज द एसक्यूएल. ठीक, तो इसमें ये बताने की बात है कि स्टोरेज, यू कैन स्टोर द डेटा इन HDFS2 और इन HBase2. ठीक है, बट इसके डिफरेंट कंपोनेंट्स हैं जहां पे RDBMS को भी इन्वॉल्व करना पड़ता है हमको, बिकॉज वी आर यूजिंग द सिंटेक्स एंड द मॉडल ऑफ SQL. तो RDBMS में हम नेम स्पेस स्टोर करने के लिए हम RDBMS भी यूज करते हैं हाइव में. ठीक है, बट डेटा आर ऑल द डेटा, वॉट एवर डेटा और लार्ज डेटा सेट विच आर स्टोर्ड देयर इन द HDFS. और HDFS आपको पता है कैसे डेटा स्टोर करता है, रेप्लिकेशन में, ब्लॉक्स में, वो सब पता है. तो वैसे वो डेटा स्टोर करता है, मतलब फाइल्स आपके HDFS से ही एक्सेस होंगे. सो फीचर्स इज, इट इज ओरिजिनली डेवलप्ड बाई फेसबुक अराउंड 2007. ठीक है, एन ओपन सोर्स अपाचे प्रोजेक्ट. It is high level abstraction layer on top of MapReduce and Apache Spark. Ek yu bol raha high level abstraction layer, kyunki Hive, when you give query in Hive, it will actually convert it into MapReduce jobs. Theek hai, jab Hadoop ecosystem mein jata hai, it is actually converted into MapReduce job. It is giving you an API so that you need not to program anything. ठीक है, तो अगर आपको एकदम SQL ही आता है, कोई प्रोग्रामिंग नहीं आती है, और आप एक नया पिग लैटिन नहीं लर्न करना चाहते हैं, देन यू कैन, और आपका डेटा अगर स्ट्रक्चर्ड फॉर्मेट में है, देन यू कैन डायरेक्टली गो फॉर हाइव, जहां आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी. ठीक, इसलिए फेसबुक ने इसको डेवलप किया. इट यूजेज हाइव क्यूएल दैट इज सिमिलर एज SQL. इट इज सुटेबल फॉर स्ट्रक्चर्ड डेटा. ठीक है, पिग में हमने पढ़ा है इट विच इज suitable which access or handles every type of data. Here Hive can only access structured data. ये features को हमेशा याद रखना, तभी आप different, आपको अगर एक scenario दे दिया जाए और पूछा जाए इसमें कौन कौन से Hadoop ecosystem के component को हम involve करके अपना large data set process कर सकते हैं, तो you should at least know कि data क्या है, structure types of data क्या है, उसके basis पे आप इसको categorize कर पाए और अपना काम कर पाए. ठीक, तो ये आपको पता होना चाहिए. दिस इज हाइव आर्किटेक्चर. देर आर वेरियस मेजर कंपोनेंट्स ऑफ
Hadoop core components and this HDFS and MapReduce. HDFS where we store all our files and MapReduce backend mein hamara jo job hai, it convert our query is converted after parsing and optimizing. During execution, it is actually converted into MapReduce jobs so that it can access the HDFS files parallelly or work in a distributed manner. ठीक है, तो Hadoop core components में we are taking HDFS and MapReduce as a core components. Then there is a meta store. You can see here meta store. As you can see, it is a metadata where we are storing the namespace of all the tables. Here it is a SQL बोल रहे हैं हम इसको. Everything a structured data है. Everything is stored in a table. So table किस type, कितने tables हैं एक एक database में, उन table का schema क्या है, that all will be the namespace of all that thing will be stored there in a meta store. So that कि आपको अगर कभी कुछ अगर आपको देखना है, just describe करना है कि कौन-कौन से table हैं, तो you can directly access meta store and it is storing that meta store or metadata into RDBMS, any type of RDBMS, MySQL हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है? तो any type of RDBMS can be used to store that meta store. Then third is driver. So we need different types of driver because we are writing query, so that has to be converted first, parses where syntax declaration and the semantics hai wo check honge, then optimizing the query, it will optimize it and then it goes for execution. Theek hai, so this is the driver, these all are the drivers that we need. The next is hive clients are needed from where the user will give input or query or submit its query to the Hive framework. Okay, so we have Hive CLI command line interface where we can just write the command from command line. Usme hamara B line hota hai, B line command. Jaise ki kal hum pig likh rahe the, to hum pig mein enter kar ja rahe the. Here we when we write B line, so we पहले उस पैकेज को इन्वॉल्व आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा, देन बी लाइन कैन बी यूज्ड एज अ कमांड लाइन इंटरफेस टू एक्सेस द हाइव फ्रेमवर्क. ठीक है, और वी कैन यूज वेरियस वेब इंटरफेस, हाइव वेब इंटरफेस, यू और अंबारी, दीज आर द टू वेब इंटरफेसेस दैट वी कैन यूज डायरेक्टली. उस वेब इंटरफेस में एक टैब होगा जहां पर क्वेरी एडिटर होगा, उसको क्लिक करके वहां पे आप एग्जैक्टली वैसे ही क्वेरी लिख सकते हो जैसे आप एसक्यूएल में लिखते हो, एंड देन सब कुछ GUI बेस्ड होगा. तो वेब इंटरफेस का यूज करके भी आप हाइव को एक्सेस कर सकते हो, डायरेक्ट ड्राइवर्स को एक्सेस कर सकते हो, अपना क्वेरी सबमिट कर सकते हो. और देयर इज अ थ्रिप्ट सर्वर, वेरियस रूबी सर्वर और भी बहुत सारे सर्वर्स हैं जिसका यूज करके आप हाइव के क्वेरीज को सबमिट कर सकते हो, जो जो जावा को एज अ कनेक्टिविटी यूज करते हैं, JDBC ODBC को का भी यूज करके जावा में एप्लीकेशन आप बनाकर उससे भी क्वेरी सबमिट करवा सकते हो. तो हाइव का यूज, हाइव फ्रेमवर्क का यूज आप ऐसे भी कर सकते हो. तो इफ यू वांट टू यूज द फीचर्स ऑफ हाइव विथ योर प्रोग्रामिंग विच इज रिटन इन जावा, देन ऑल्सो यू कैन यूज द हाइव. ठीक है, तो ये है हाइव का आर्किटेक्चर, वेरी इंपॉर्टेंट. So it has four major components. Different books में आपको different मिलेगा, कहीं three बोलेगा Hive clients, Hive drivers and Hadoop core components and metastore. Metastore and driver को वो एक में भी रख लेता है, तो ऐसे अलग अलग आपको मिलेंगे, but you can just, इसलिए मैंने numbers नहीं लिखे हैं, these are the major components. So how the job execution done in Hive? First, the whatever Hive query or SQL query the Hive framework receive, it parses HiveQL and then make optimization on it and then plan the execution, then submits the job to cluster. What does it mean, submits the job to the cluster? It has actually created the MapReduce program for that query. Theek hai, to submit job to cluster because MapReduce has only power to work इन ऑन टॉप ऑफ द HDFS. वहां से डेटा लेना, उस क्वेरी में क्या लिखा है, कौन सा टेबल कहाँ स्टोर है, किस ब्लॉक में स्टोर है, किस डेटा नोड में स्टोर है, वो MapReduce बहुत अच्छे से हैंडल करता है. दैट्स व्हाई वी कन्वर्टेड दैट इनटू MapReduce, दैट क्वेरी इनटू MapReduce जॉब. ठीक है, तो वी सबमिट जॉब टू द क्लस्टर, स्टेप 4. देन स्टेप 5, मॉनिटर प्रोग्रेस, दैट इज द वर्क ऑफ नेम नोड. ठीक है, इसमें भी हाइव मास्टर होता है दैट एक्चुअली मॉनिटर्स द
प्रोग्रेस, हम लोग आगे पढ़ेंगे. देन इट प्रोसेसेस डेटा इन मैप रिड्यूस और वी कैन यूज अपाचे स्पार्क 2 फॉर दैट. अगर आप मैप रिड्यूस में कंफर्टेबल नहीं हो, देन वी स्टोर इट स्टोर आफ्टर गेटिंग द रिजल्ट फ्रॉम द डेटा प्रोसेसेस डेटा डेटा विच इज स्टोर्ड डिस्ट्रीब्यूटेडली इन वेरियस डेटा नोट्स. वहां से डेटा एक्सेस करके उस क्वेरी पे अपडेट क्वेरी को एग्जीक्यूट करने के बाद जो रिजल्ट आता है, दैट रिजल्ट विल आल्सो बी स्टोर्ड इन एचडीएफएस. सो इट स्टोर्स द डेटा इनटू एचडीएफएस अगेन. सो दिस इज द एग्जीक्यूशन फ्लो ऑफ हाइव. ओके, जैसे कि मैंने बोला हाइव क्लाइंट, तो इफ व्हाट आर द डिफरेंट इंटरफेसेस, तो देयर इज अ हाइव क्लाइंट, बी लाइन मैंने बोला कमांड लाइन इंटरफेस में, अंबारी और यू क्वेरी एडिटर वी कैन यूज, JDBC, ODBC can also be used. So, दो जो मैंने पहले एक्सेस किया है वो मैंने आपको स्क्रीनशॉट डाला है, आप यहाँ देख सकते हो. बी लाइन, जैसे आप बी लाइन ऐसा लिखते हो तो यू विल बी एंटर्ड इन टू बी लाइन कमांड लाइन. देर यू कैन राइट एनी टाइप ऑफ एच क्यू एल कमांड विच विल बी गिवन टू और सबमिटेड टू द फ्रेमवर्क और द ड्राइवर्स ऑफ द हाइव. ठीक है, और यू कैन बी यूज टू राइट अ हाइव क्वेरी फ्रॉम यूआई, जैसे कि ऐसा यूआई दिखता है यू का, अंबारी का भी सिमिलर है, बस थोड़ा सा आपको सर्च करना पड़ेगा. तो यू कैन सी हियर क्वेरी एडिटर, दिस इज क्वेरी एडिटर टैब, देयर यू कैन राइट क्वेरी. अगर हाइव में लिखना है, इम्पाला में लिखना है, जिसमें भी लिखना है आपको, आप उसको सेलेक्ट कर सकते हैं और सेलेक्ट करने के बाद इट विल गिव यू दिस टाइप ऑफ एडिटर्स. हियर सी द सेम थिंग, क्वेरी एडिटर क्लिक करने के बाद ये क्रिएट टेबल मैंने लिखा, शो टेबल लिखा, जो भी एग्जीक्यूट करने पे जो भी रिजल्ट आएगा वो आपका नीचे आपको दिखेगा. और अगर आपको देखना है कि टेबल में क्या क्या है, कैसा डिस्क्राइब जो हम लोग यूज करते हैं क्वेरी में, वो आप यूज कर सकते हो, उसका यूज करके आप एक्सेस कर सकते हो. ठीक, और बी लाइन में अगर आप रनिंग रन करते हो हाइव क्वेरी, तो यू हैव टू यूज एक्सक्लेमेटरी मार्क बिफोर एवरी कमांड. ठीक है, तो दैट इज एग्जिट. एग्जिट जैसे शेल करना है तो हम सीधे एग्जिट लिखते हैं, वहां एक्सक्लेमेटरी मार्क आपको लगाना पड़ेगा बी लाइन के अंदर. ठीक, हेल्प के लिए, वर्बोस के लिए, सभी कमांड्स हम लोग पहले यूज कर चुके हैं तो उसके एक्सप्लेनेशन की जरूरत तो है नहीं, बट आफ्टर बिफोर एवरी कमांड वी नीड टू राइट दैट एक्सक्लेमेटरी मार्क. ठीक है, टू रन द हाइव क्वेरीज फ्रॉम बी लाइन. ठीक है, so how do we manage the data inside Hive using the meta store where we are storing the metadata or namespace of all the table stored inside the database. So meta store is the component that stores the system catalog which contains metadata about tables, columns and partitions. ठीक है, तो meta store का use हम metadata store करने के लिए कर रहे हैं. By default हाइव से रिलेटेड सारा डेटाबेस जो क्रिएट होता है वो इस बाय यहां होता है, यूजर, हाइव और वेयरहाउस. दिस इज द डिफॉल्ट पाथ. यू कैन चेंज इट आल्सो बाय गिविंग लोकेशन इनसाइड योर क्वेरी. जब आप क्रिएट डेटाबेस या क्रिएट टेबल कर रहे हो उस टाइम पे अगर आप लोकेशन भी डाल देते हो तो इट विल चेंज इट्स लोकेशन, बट बाय डिफॉल्ट इफ यू हैव नॉट रिटन एनीथिंग इट विल गो इनटू this drive, user, hive and then warehouse. Warehouse के अंदर आपको आपका सारा डेटाबेस मिलेगा. ठीक है, तो HDFS directory containing zero or a table in an HDFS directory containing zero or more files, जब आप टेबल क्रिएट करते हो तो डिफॉल्ट पाथ ये होता है. टेबल सपोर्ट्स मेनी फॉर्मेट्स फॉर डेटा स्टोरेज एंड रिट्रीवल. एंड वन मोर थिंग, हाइव सपोर्ट्स डायनेमिक स्कीमा. यू कैन add any column at any time which is not supported by RDBMS or SQL. ठीक है, तो meta store stores the created metadata contained in a RDMS such as MySQL. तो MySQL में actually वो metadata को store करके रखता है. And Hive tables are stored in HDFS. जो भी आप data store कर रहे हो table में, that will be stored in HDFS. And उसका relevant metadata जो है, that will be stored in meta store. ठीक है, और जब आप डेटा स्टोर कर रहे हो हाइव पे, तो जो HDFS में स्टोर कर रहा है तो जरूरी नहीं है वो सिंगल फाइल में स्टोर हो, इट मे बी कन्वर्टेड इनटू मल्टीपल फाइल्स बेस्ड ऑन द ब्लॉक साइज ऑफ HDFS. तो एक
एक सिंगल फाइल के मल्टीपल फाइल्स बन सकते हैं बेस्ड ऑन द ब्लॉक साइज, और वो रेप्लिकेट होके डिफरेंट डिफरेंट डेटा नोड्स पे स्टोर हो सकते हैं. तो वो HDFS के हडूप के फ्रेमवर्क का काम है, उस पर आपको ध्यान नहीं देना. यू हैव जस्ट लोडेड योर फाइल, वो अपने तरीके से सारा मैनेज करेगा, बट यू शुड नो कि किस तरीके से हो रहा है. इसलिए हम लोग बार बार ये बोल रहे हैं कि हाइव टेबल्स आर स्टोर्ड इन HDFS. ठीक है, इस तरीके से ये एक इमेज जो मुझे मिला. हाइव यूजेस मेटा स्टोर टू गेट टेबल स्ट्रक्चर एंड लोकेशन ऑफ डेटा. इफ यू मेटा डेटा में क्या इन्फॉर्मेशन होती है कि टेबल में कौन कौन से कॉलम्स है, उसका डेटा टाइप क्या है, एंड वॉट इज द लोकेशन ऑफ दैट टेबल. ठीक है, दैट इज एक्चुअली स्टोर्ड इन मेटा डेटा एंड विच इज स्टोर्ड देयर इन एनी टाइप ऑफ RDBMS. एंड द सर्वर क्वेरीज एक्चुअल डेटा which is stored in HDFS. आपका actual data, actual table की जो entries हैं, that is stored in HDFS. So whenever the query is submitted to the Hive server, metadata से आप पहले सारी information निकालते हो and then you go to that data nodes to get that actual data to perform that query on that data. ठीक है? So this is the use of metastore in Hive. Again, it is same as SQL. So by defining database in table is almost same, like data definition language hum use karte hain. Here we will be using the data definition or DDL of HiveQL for creating and managing the databases and tables. So they are very similar to standard SQL DDL. For example, for creating a database, we use create database, or for creating a table, we use create table. For dropping, drop. सेम ऑल्टर यूज डेटाबेस सब कुछ सेम है यहाँ पर भी. ठीक है, सो दिस इज द वे वी क्रिएट डेटाबेस इन हाइव. फर्स्ट वी नीड टू क्रिएट डेटाबेस, देन ओनली वी कैन स्टोर सम टेबल्स, और देन वी क्रिएट टेबल्स एंड देन वी इम्पोर्ट द डेटा फ्रॉम डिफरेंट. देखो स्कूप भी एक कंपोनेंट है, आपने सुना होगा और मैंने स्टार्टिंग में बताया था. स्कूप विच इज यूज टू गेट द स्ट्रक्चर डेटा इंफॉर्मेशन. तो आप डायरेक्टली हाइव के डेटाबेस बनाकर टेबल बनाकर उस टेबल में जो भी डेटा स्टोर कराना चाहते हो, अगर वो आप रियल टाइम में लाना चाहते हो, तो यू जस्ट नीड टू कनेक्ट दिस हाइव टेबल विद द स्कूप. ठीक है, आपको बस उसके इंटरफेस को किससे कनेक्ट करना है, स्कूप से कनेक्ट करना है कि इंपोर्ट आपको यहां से करना है. और उस स्कूप में आप क्या, उसमें सिर्फ दो या तीन कमांड होते हैं स्कूप में इंपोर्टिंग के लिए, और कहां सिर्फ आपको ये बताना है कि कौन से आईपी एड्रेस से आपको डेटा लेकर आना है और कहां स्टोर करना है. बस ये दो तीन इंपोर्ट और एक्सपोर्ट, दो तीन कमांड ही होते हैं आपके स्कूप में. ठीक, तो वो स्कूप का काम ही यही है कि कहां से डेटा लेकर आना है, तो फॉर कनेक्टिंग दैट थिंग. तो ये भी आप कर सकते हो. तो क्रिएट डेटाबेस सेम, क्रिएट कैपिटल में लिखा है मैंने, क्रिएट डेटाबेस, उसके बाद स्पेस डेटाबेस नेम, जैसा हम SQL में करते हैं. तो ये जो भी डेटाबेस आप क्रिएट करोगे, दैट विल बी स्टोर्ड हियर इन दिस बाय डिफॉल्ट लोकेशन, लाइक example.db अगर मैंने लिखा. सो it will add database definition to the metastore. उसमें database का जो भी definition दिया वो metastore में store करेगा, and it also create a storage directory in HDFS in this default location. है ना, अगर same database ना बन जाए, उसके लिए हम लोग पहले भी ऐसी करते थे, create database if not exist. अगर exist है तो आपको error generate करके वो prompt करेगा. In this way, we can create database inside Hive. For deleting a database, same वैसा ही drop डेटाबेस और डेटाबेस का नेम. और अगर पहले से है तो अगर आप क्रिएट करने के पहले भी आप ड्रॉप कर सकते हो, अगर उसी नाम का डेटाबेस है तो आप उसको यूज कर सकते हो. ठीक है, और अगर डेटाबेस को क्रिएट करते हैं और उसके अंदर मल्टीपल टेबल्स होते हैं, तो फॉर दैट वी नीड टू यूज द कीवर्ड कास्केड, द लास्ट स्टेटमेंट दैट यू कैन सी कास्केड. मल्टीपल टेबल अगर वो रहता है तो आपको वो अलाउ नहीं करता है, रिस्ट्रिक्ट करता है डेटाबेस को, डेटाबेस को रिमूव करने के लिए, है ना, ड्रॉप करने के लिए, डिलीट करने के लिए. तो फॉर दैट वी कैन यूज कास्केड. इट विल फर्स्ट डिलीट ऑल द टेबल्स इनसाइड दैट डेटाबेस एंड देन इट विल डिलीट द डेटाबेस. टेबल क्रिएशन, इट इज ऑल्सो सेम एज द SQL. क्रिएट टेबल, टेबल नेम, दिस इज द सिंटेक्स दैट यू कैन सी इन द लेफ्ट साइड. क्रिएट टेबल, टेबल नेम, कॉलम नेम आपने दिया, उसका डेटा टाइप क्या है, रो फॉर्मेट डिलिमिटेड क्या है, जिससे आप डेटा आप ले रहे हो क्या डिलिमिटेड है, क्या स्पेस है ना, फील्ड्स टर्मिनेटेड बाय, जो भी कैरेक्टर जिससे वो टर्मिनेट हो रहा है, कॉमा है,
स्पेस है, ये आपको यहाँ पर मेंशन करना पड़ता है, स्टोर्ड एज, यहाँ पे स्पेस आएगा, स्टोर्ड एज टेक्स्ट फाइल और सीक्वेंस फाइल, आपको बताना पड़ेगा किस टाइप से आपको टेबल को स्टोर करना है। इट सपोर्ट्स वेरियस फाइल फॉर्मेट, ठीक है, फाइल फॉर्मेट भी हम डिस्कस करेंगे। तो इट सपोर्ट्स वेरियस फाइल फाइल फॉर्मेट, तो आपको बताना है टेक्स्ट फाइल है, सिक्वेंस फाइल है, पार्क फाइल है, ठीक है, कि एवरो फाइल है, डिफरेंट टाइप्स ऑफ फाइल्स इट सपोर्ट्स, डिफॉल्ट डेटाबेस नेम, नेम डेटाबेस, ये ऐसा डेटाबेस का नेम देकर भी आप ये सिंटेक्स में सब डायरेक्टरी क्रिएट कर सकते हो, इसमें कोई नई बात नहीं है। डेटा टाइप्स इन हाइव, इट ऑल्सो सपोर्ट्स वेरियस डेटा टाइप्स, प्रिमिटिव डेटा टाइप्स आर अवेलेबल इन हाइव, कॉम्प्लेक्स टाइप्स लाइक मैप एरेज स्ट्रक्ट्स एंड यूजर डिफाइंड टाइप्स यूडीएफ कैन और आर ऑल्सो सपोर्टेड बाई हाइव। सो प्रिमिटिव टाइप्स आर इंटीजर्स, टाइनी इंट, स्मॉल इंट, इंट एंड बिग इंट, सब इसमें भी अवेलेबल है, बुलियन, फ्लोटिंग पॉइंट नंबर्स में फ्लोट एंड डबल, स्ट्रिंग के लिए स्ट्रिंग, ये सभी प्रिमिटिव टाइप्स आर ऑल्सो अवेलेबल इन साइड हाइव। कॉम्प्लेक्स टाइप में स्ट्रक्ट्स, मैप, अरेज, ये सब आपको पता ही है पहले से, और यूजर डिफाइंड टाइप, यू कैन ऑल्सो क्रिएट योर ओन फंक्शन विच कैन बी यूज, जिसमें आप, मैंने आपको बोला कि आप किसी अदर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में अगर आप जावा में लिखते हैं प्रोग्राम तो भी आप हाइव के फ्रेमवर्क को एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। दीज आर द डिफरेंट फाइल फॉर्मेट्स दैट आर सपोर्टेड बाय दिस हाइव। सो टेक्स्ट फाइल, सीक्वेंस फाइल, दीज आर द बाइनरी फाइल्स, एवरो डेटा फाइल्स एंड पार्क फाइल, पार्क फॉर्मेट। सो व्हाट इज टेक्स्ट फाइल? सिंपल, आपको पता ही, अल्फा न्यूमेरिक फाइल्स होती है विच इज वेरी इजी टू फॉर ह्यूमन ह्यूमन रीडिंग एंड रीड और रिटर्न इन एनी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, डीलिमिटेड बाय अ कॉमा और अ टैब, आप लोग बहुत बार यूज कर चुके हो। इट कंज्यूम्स मोर स्पेस टू स्टोर न्यूमेरिक वैल्यू एज अ स्ट्रिंग एंड इट इज डिफिकल्ट टू रिप्रेजेंट बाइनरी डेटा। सो टेक्स्ट फाइल फॉर्मेट इज सपोर्टेड बाय द हाइव एंड देन सेकेंड इज सिक्वेंस फाइल फॉर्मेट वेयर वी स्टोर द डेटा इन बाइनरी। Store key value pairs in a binary container format. It is more efficient than a text file. Obviously, space भी कम लग रहा है और बहुत सारा डेटा आप स्टोर कर सकते हो इसमें। इट इज नॉट ह्यूमन रीडेबल बिकॉज इट इज अ सीक्वेंस और बाइनरी कंटेनर, ठीक। थर्ड था आपका एवरो फाइल फॉर्मेट। एवरो फाइल फॉर्मेट इज एक्चुअली सपोर्टेड बाई इन साइड द हडूप इको सिस्टम, ठीक है। तो इसमें हाइव इसको सपोर्ट करता है, एफिशिएंट स्टोरेज ये आपको देता है, ये फाइल फॉर्मेट वाइडली सपोर्टेड इनसाइड एंड आउटसाइड हडूप। ओके, वी कैन यूज आउटसाइड टू। ओके, सो आइडियल फॉर लॉन्ग टर्म स्टोरेज ऑफ डेटा, कैन रीड फ्रॉम एंड राइट इन मेनी लैंग्वेजेस यूजिंग दिस फाइल फॉर्मेट, यू आर नॉट रेस्ट्रिक्टेड टू फॉर एनी स्पेसिफिक लैंग्वेज। इट एम्बेड्स स्कीमा मेटा डेटा इन द फाइल, यू कैन change your schema anytime, dynamically you can change your schema with this file format, considered the best choice for general purpose storage in Hadoop. Okay, so this file format is supported in many different components of Hadoop. When you work on Hadoop, you will get to know that. Then the last one is Park file format. It is a columnar format developed by Cloudera and Twitter to store the data. Uses advanced optimization described in Google's Dremel paper. उनका जो white paper है उसमें लिखा था, and it is uses as advanced optimization. So it is used in Spark, है ना? ये MapReduce में भी access होता है, Hive भी इसको ये file format support करता है, Pig भी support करता है, Impala भी support करता है, and Crunch भी support करता है. So these are the six components that supports that file format. ठीक है, सो ये मैंने इसलिए बहुत स्पीड में बताया क्योंकि आपको एटलीस्ट हाइव का अगर कुछ भी आता है इंट्रोडक्शन और डिफरेंट ये चीजें पूछी जा सकती है, क्या क्या इंटरफेसेस से हम एक्सेस करते हैं एंड व्हाट आर द डिफरेंट ये कमांड्स और ऑपरेटर्स अवेलेबल इनसाइड द हाइव, ये आपसे पूछा जा सकता है, ठीक। तो ये हाइव का इंट्रोडक्शन था।